अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे। मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तो भाई हम लोग बहुत दिनों से वीडियो नहीं बना रहे, तो आज आप लोग फ़िक्र नहीं करें, आज आपकी वीडियो आ गई है। हमारे पास एक रूबिक क्यूब है, हम इसको आपको सॉल्व करके दिखाएंगे। तो बस सिखा नहीं रहे, इतने अच्छे तो हम है नहीं जो आपको सिखाएंगे। और सिखाने भी फ्री के थोड़ी ना सिखाते हैं, जो लाइव के लिए लाइक और सब्सक्राइब करना ज़रूरी होता है। आप लोग शादी में आए हैं, आप लोग वीडियो देखें और हम सिखाएं आपको हैं। तो देखें, हम आपको क्यूब बता रहे हैं कि हम क्यूब बना सकते हैं। तो बस ये देखें आप लोग, हम इसको सॉल्व करना भी देखें। ये देखें, हम आपके सामने खुद ही सॉल्व कर रहे हैं। आप लोग ये मत बोलें कि तुम चीटिंग कर रहे हो, तुम ये कर रहे हो, कि मुझे पता है हमारे पाकिस्तान के लोग किस टाइप के हैं। तो भाई देख सकते हैं हम लोग, हमारी 2 लेयर कंप्लीट हो गई हैं। अब हम तीसरी लेयर पर आ रहे हैं। तीसरी लेयर देख सकते हैं हम लोग, और बस ये देखें हमारी तीसरी लेयर भी आई थिंक सॉल्व हो गई है। थोड़ा सा रह गया है, हम इसको भी सॉल्व करते हैं, आपको दिखाते हैं कि ये देखें। ये देखें हमारा ये भी सॉल्व हो गया। देखिए भाई हमारी क्यूब जो है वो सॉल्व हो गई आई थिंक। ये देखें, तो भाई हमारी क्यूब सॉल्व हो गई है। अगर आपको सीखनी है तो इस वीडियो पे पूरे के पूरे 10 लाइक होने चाहिए। 10 लाइक होंगे, हम आपको ये सिखाएंगे पूरा। अगर मैंने नहीं सिखाया ना तो आप मेरे चैनल का नाम बदल दिएगा। ये मैं सिखाऊंगा आपको रूबिक क्यूब पूरी की पूरी, और इंशाल्लाह मेरी दुआ है कि आप लोग भी सीख जाएंगे। तो बस हम इस वीडियो को इधर ही एंड करते हैं। तो बस ये इतनी ही वीडियो है, और सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा।